नमस्कार आपण समस्त को सास किचन को अनेक अनेक स्वागत करुच्ची मु सस्मिता। आज हूँ विश्व प्रसिद्ध पखाला दिवस। आपण मान समस्त को पखाला दिवस अनेक अनेक शुभेच्छा। आमे ओडिया आम पखाला कंसा भारी बढ़िया। पखाला खाइबा को बा कहा भल न लगे, से धनी हुंतु अबा गरीब, छोट छुआ हुंतु अबा वयस्क, समस्तंकर अति प्रिय, सबु ओडियांकर अति प्रिय हेउची पखाला कंसा। तो यही पखाला कंसा को आहुरी स्वाद करने तार सब साइड आइटम पाग रही। यही साइड आइटम लिस्ट बहुत लंबा होता है। तो सही भितर पखाला को जमिला भाया किसी लिस्ट एठारे मु बनईची जमती आपण सहित मुझे सब रेसिपी शेयर करी। किंतु आज रेसिपी खास कर रही दही छुंक पखाला। तो आपण मान सहित मुझे छुंक दिया दही पखालार रेसिपी मु शेयर करी। यही पखाला पसर को आपण मैंने देखिकी जानीपे केते सुंदर देखा जाउची थाली आउ बनई किसी साइड आइटम सहित जमती शाग भजा, छुई आलू बेसर भजा, ता सहित रोचे गोटा बैगण भजा टिके राशि पकईकि आप भाजी थे। ता सहित रोचे आमर पोड़ा पोड़ीर पाग जो टमाटो बैगण पियाज रसुण को पोड़ी थे। तापर राशि पका कखारू फुलर बरा आउ ता सहित बेसन दिया आलू एवं भेंडी भजा एवं पोटल एमती भजा रही। ता सहित रोचे आम ओडिया मानकर ओडिशार अति प्रिय पखाला सांग को बड़ी चूरा एवं पांपड़ भजा। पखाला तो आम बहुत प्रकार तैयारी करथाउ जेमती कि सज पखाला, बासी पखाला, दही पखाला एवं छुंक पखाला एमती बहुत किछि। सेही मध्यरु मु आपण मानकु आज तैयारी करिकि देखैबी दही पखालार रेसिपी। दही पखाला खाइबा को बहुत बढ़िया लगे, स्पेशली खरा दिन में यह बहुत बढ़िया लगे खाइबा को। यही पखाला आम ओडियांकर परिचय हेबा सहित यही पखाला को नहीं मध्य आमे बहुत गर्व करिथाउ। तेबे यही पखाला को आपण माने परफेक्ट बनैबा पई किछिटा टिप्स फॉलो करंतु। जेमती कि प्रथमे चाउल पकेबा पूर्व डिश रे आवश्यक अनुसार पानी दे गरम करेंगे। आउ तापरे आपण कौन करेंगे एठारे चाउल वर्तमान नेबे। तो ये देखु मु नॉर्मल चाउल नहीं उषुना चाउल मार्केट रे ग्रोसरी शॉप रे आपनकर पाइजिबे। ता सहित एक भल भाव में मु धोई देछि। एपटे गरम हवा पाई पानी की मु गोटे डिश रे बसई देथिली। एबे चलन देखिबा पानी केते गरम हेछि। पानी एठारे हमर फुटिबा स्टार्ट हे गलानी। आउ एठारे मु चाउल को मध्य 4 रु 5 थर भल भाव में धोई सारला परे एठारे मु डिश रे देली। मन रखु पानी जितेबाला गरम हम से आप उषुना चाउल पकेबे जहाँद्वारा कि भात आपणकर एमती गोटा गोटा हो आ पानी सब बेले आपड़ टे अधिक क्वांटिटी टिके देइथिबे कहीं भात हेबाई पानी सर्ट पड़बनी। आ भात गोटा गोटा होगी बनब भात सब बेले कौन करके आप बनइबे जो पखाला खाइबा को बहुत भल लगे। एमती देखिपे भात एठारे एबे हो गलानी। एथरू आम बर्तमान पेज बाहर करदेबा। तो बर्तमान मु गैस रो फ्लेम को ऑफ करके पेज को बाहर कर देछि। देखि परथिबे पेज एबे बाहर हो सारला परे आपे ताको टिके समय ठंडा हेबा को एमती छाड़ी दबा। कना संगे संगे एठारे पानी आपण पकेइबेनी, किछि समय एमती आपण छाड़ी देबे। मु एको किछि समय पर्यंत छाड़ी देथिली। एबे आपण देखौछि भात एठा टिके ठंडा हे आसलानी। तो एठारे आमे कोन करबा एबे पानी एबे ऐड करबा। भात को एबे पानी देकी एमे पखाली देले भात को आपण जेतले पखालिबे सेतेबेले आपण बुड़ीला भलिया पानी सब बेले देबे। पानी देके भात को पखाली सारला परे एठी हमर सज पखाला पूरा रेडी हे गला। जदि आपण माने एही स्टेज रे मध्य खाइबा को चाहंती तेबे सज पखाला आपण खाइ परिबे, नचेत आपण बासी पखाला मध्य बने के खाइ परिबे। बासी पखाला केमती बनेबे ना एमती आपण कवर करके आपण एमती ओवरनाइट रखि देबे। ता नेक्स्ट डे दिन आपण सखाळे खाइबे, सेटा बासी पखाला कहंती। किंतु एठारे मु बासी भात को पखाला करूनी, मु एठारे मात्र 6 रु 7 घंटा पई पखाला को सेमती कवर करके रखी देथिली। एबे देखि परथे भात एबे पूरा सेट हे जाइछि। तो जेति कि मोर दरकार अछि वर्तमान दही छुंक पखाला प्रस्तुत करबा पई मु गोटे पात्र रे सेति भात मोर आवश्यक अनुसार काढी देली। एबे सेथिरे आमे गार्निशिंग करबा किछटा कटा हेतिबा धनिया पत्र सहित। जेहेतु मु दही पखाला बनाउछि तो प्रथमे आमे भात ऊपर दही को टिके देकी एमती टिके गोळेकी ताको साइड रे रखि देबा। तापर आमे एथरे छुंक प्रस्तुत करबा पई जिबा। छुंकर एठारे मु गोटे पैन टी हीट हो गला परे सोरिष तेल पकेइली गोटे चम्मच, सुखिला लंका दुईटी पकेइकी पंचफुटणर छुंक देइछि। ता सहित भृसुंगा पत्र पकेइली आ अल्प टिके हेंगु पकेइली। गोटे पियाज को लंबा लंबा आकार काटिकी ताको टिके एमती हल्का भाव में भाजी देइछि। मन रखंतु बेसी पोड़ीबेनी, हल्का भाव में भाजिबे। ए स्टेज रे आपण आंब कसिया अदा पाउछंती टिके छेचिकी पकेइ परिबे, नचेत स्किप करले चलिबो। एबे आपण छुंक प्रस्तुत हो गला। एही छुंक को नेकी आपण दही पखाला रे डायरेक्ट एबे ऐड करिवे। एहा परे
ଆପଣ କ'ଣ କରିବେ ଟିକେ ଏମିତି ହାଲକା ଭାବରେ ଗୋଳେଇ ଦେବେ। ତ ଦହି ପଖାଳ ସାଙ୍ଗକୁ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ସାଇଡ଼ରେ ଟିକେ ଗାର୍ନିସିଂ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତ କାକୁଡ଼ି 2ଟି ଗାର୍ନିସିଂ କରିପାରିବେ, ଫାଳେ ଲେମ୍ବୁ, ତା ସହିତ ପିଆଜ ଆଉ ତା ସହିତ କଞ୍ଚା ଲଙ୍କା। ଏବେ ଆପଣଙ୍କର ଦହି ଦିଆ ଛୁଙ୍କ ପଖାଳ ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଭଲ ଭାବରେ ଗାର୍ନିସିଂ ହେଇଗଲା। ଏବେ ପ୍ଲେଟିଂ ମୁଁ କରିଦେଇଛି। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ପ୍ଲେଟିଂ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ ସଜେଇ ହେଇଛି। ଏବେ ତ ଗରମ ପୁରା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଗଲାଣି। ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ପଖାଳ ଭାତର ପୁରା ସିରିଜ ଆସିବା ଆଗକୁ, କାରଣ ଯେଉଁ ରେସିଓରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗରମ ହେଲାଣି, ଏହି ପଖାଳ କଂସାରୁ ଯଦି ଆପଣ ଗୁଣ୍ଡେ ପଖାଳ ଖାଇ ତୋରାଣି ପୁରା ପେଟେ ପିଇ ଦିଅନ୍ତି, ତେବେ ଆପଣଙ୍କର ଖରା ଦିନରେ ପେଟ ମନ ଆତ୍ମା ପୁରା ଶାନ୍ତି ହେଇଯିବ। ଆଉ ଏହି ପଖାଳ ସାଙ୍ଗକୁ ଯେଉଁ ସବୁ ଲମ୍ବା ଲିଷ୍ଟ ଅଛି ତା ସାଇଡ଼ ଆଇଟମର, ତାହା ମଧ୍ୟ ବହୁତ ଜମିଯିବ। ଆଶା କରିବି କି ଆଜିର ରେସିପିଟି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବହୁତ ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଆଉ ଯଦି ଭଲ ଲାଗିବ ତେବେ ଲାଇକ୍ କରିବାକୁ ଜମାରୁ ଭୁଲିବେ ନାହିଁ। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ମୋର ଆଗକୁ ଆସୁଥିବା ନୂଆ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓର ନୋଟିଫିକେସନ୍ ପାଇବା ପାଇଁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କଲା ପରେ ପାଖରେ ଥିବା ବେଲ୍ ବଟନ୍ର ଅଲ୍ରେ କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ମୁଁ ଅପଲୋଡ଼ କରୁଥିବା ସବୁ ଭିଡ଼ିଓ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆପଣଙ୍କୁ ମିଳିପାରିବ। ପୁଣି ଦେଖା ହେବ ଆଉ ଏକ ନୂଆ ରେସିପି ସହିତ। ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହିଲି, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।